नमस्कार दोस्तों और जय हिंद। आप सभी को स्वागत है इन माय चैनल 1971 वॉर बुक सीरीज। आज हम बात करेंगे अबाउट एन इंडियन थिंक टैंक जिन्होंने इंडियन एयरफोर्स के लिए अपने सारे जिंदगी के सर्विस देके भारतीय डिफेंस स्टडीज और भारतीय मिलिट्री रिसर्च को एक नया डायरेक्शन में लीड किया है। आइए आज हम बात करते हैं अबाउट एयर कमोडोर जसजीत सिंह। तो एयर कमोडोर जसजीत सिंह का जन्म हुआ था ऑन द 8th of July 1934 and he was commissioned in the Indian Air Force on the 1st of April 1956. वो 68 पायलट्स कोर्स को कंप्लीट करने के बाद इंडियन एयर फोर्स को ज्वाइन किए थे एंड ही वाज प्राइमरीली फ्लाइंग वैम्पायर फाइटर एयरक्राफ्ट्स। 1967 के अंदर ही वाज ऑलरेडी एन एक्सपीरियंस्ड फाइटर पायलट और वो फ्लाइंग इंस्ट्रक्टर थे इन द फ्लाइंग इंस्ट्रक्टर स्कूल एट ताम्बरम। और 1971 में ही वाज सर्विंग इन द रैंक ऑफ अ स्क्वाड्रन लीडर एज स्टाफ ऑफिसर इन द एयरफोर्स हेडक्वार्टर्स। तो जब 1971 का जंग शुरू हो गया था अगेंस्ट पाकिस्तान फ्रॉम द 3rd of December, स्क्वाड्रन लीडर जसजीत सिंह वांटेड टू वॉलंटियर और उनको 3rd स्क्वाड्रन ऑफ द इंडियन एयरफोर्स में भेजा गया था। 3rd स्क्वाड्रन ऑफ द इंडियन एयरफोर्स को पॉपुलरली कोबरास के नाम से जाना जाता है। So, the Cobras were armed with the Mystery 4A fighter aircraft और स्क्वाड्रन लीडर जसजीत सिंह हिंडन एयर बेस में आ गए थे। 3rd squadron of the Indian Air Force was under the command of Wing Commander Dogra and this squadron was tasked to support the Indian Air Force के offensive in the heavy fighting at Fazilka sector and Cham sector। आपको शायद पता होगा कि 1971 वॉर कि वेस्टर्न फ्रंट में सबसे भयंकर युद्ध हुआ था इन द छम सेक्टर एंड इन द फजिल्का सेक्टर। पाकिस्तानी फौज का सबसे भयंकर ऑफेंसिव इसी साइड पे हुआ था। तो अपने मिस्ट्री 4A फाइटर एयरक्राफ्ट को फ्लाई करते हुए वो पाकिस्तान में घुसे और दुश्मन के एंटी एयरक्राफ्ट गन्स के फायरिंग के अंडर उन्होंने पाकिस्तान के बहुत सारे इंस्टॉलेशंस के ऊपर हमला कर दिए थे। उन्होंने निशाना लगा के पाकिस्तानी टैंक्स और फ्यूल टैंक्स को तबाह कर दिए थे। उसके साथ कई सारे पाकिस्तानी बंकर्स और बहुत सारे पाकिस्तानी एंटी एयरक्राफ्ट गन्स को भी डिस्ट्रॉय कर दिए थे। आपको पता होगा कि एंटी एयरक्राफ्ट गन्स कितना खतरनाक होता है फॉर एनी फाइटर एयरक्राफ्ट, लेकिन वो गन फायरिंग के बीच में अपने फाइटर एयरक्राफ्ट से हमला कर दिए और बहुत सारे एंटी एयरक्राफ्ट गन पोजीशंस तबाह कर दिए थे। उनके सेकेंडरी टारगेट्स थे दुश्मन के फ्यूल डंप्स और दुश्मन के एम्यूनिशन ट्रेन्स और दिमाग में इनको रखते हुए उन्होंने दुश्मन का एम्यूनिशन डंप्स को तबाह किए, रेलवे यार्ड्स और रेलवे ब्रिजेस को तबाह कर दिए थे और ये जो ट्रेन्स पाकिस्तानी टैंक्स ला रहे थे टू द फ्रंट उनको डिरेल कर दिए थे विद हिज एक्यूरेट एयर स्ट्राइक्स। और अपने हिंडन एयरबेस में ही वुड मैनेज द ऑपरेशनल कंडीशन ऑफ ऑल द फाइटर एयरक्राफ्ट्स ताकि ये सारे फाइटर एयरक्राफ्ट्स जंग के लिए हर वक्त तैयार रहे कभी भी व्हेन दे आर नीडेड। 3rd स्क्वाड्रन के जंगी जहाज बहुत ही इंपॉर्टेंट थे टू डिस्ट्रॉय द ऑफेंसिव कैपेबिलिटीज ऑफ द पाकिस्तानी स्ट्राइक कोर्स ताकि वो भारतीय आर्मी के ऊपर ज्यादा डैमेज ना कर पाए। जंग में अपने अनकंपेरेबल बहादुरी और अपने ऑपरेशनल कैपेबिलिटीज के लिए उनको वीर चक्र से सम्मानित किया गया था। जंग के बाद स्क्वाड्रन लीडर जसजीत सिंह ज्वाइन द डिफेंस सर्विसेज स्टाफ कॉलेज एंड लेटर ही ग्रेजुएटेड फ्रॉम देयर और बाद में ही ज्वाइन द एयर हेडक्वार्टर्स और वहां पे मैन पावर का प्रॉब्लम और प्लानिंग को हैंडल करते थे फॉर बोथ एयरमैन एंड ऑफिसर्स। 3 साल के और सर्विस के बाद स्क्वाड्रन लीडर जसजीत सिंह हैड अबाउट 3,300 आवर्स ऑफ फ्लाइंग एक्सपीरियंसेस जो कंप्लीटली एक्सीडेंट फ्री था एंड ही वाज आल्सो सुपर्ब फ्लाइंग इंस्ट्रक्टर और उनको बाद में डेप्यूटेशन किया गया था टू सर्व इन द फॉरेन एयर फोर्स टू ट्रेन पायलट्स। मिस्ट्री 4A फाइटर एयरक्राफ्ट्स के बाद ही आल्सो फ्लू द लेजेंडरी MiG-21 FL फाइटर एयरक्राफ्ट्स और अपने एडमिनिस्ट्रेटिव टैलेंट्स के लिए और सुपर फ्लाइंग एक्सपीरियंस के लिए स्क्वाड्रन लीडर जसजीत सिंह को वायु सेना मेडल से सम्मानित किया गया था इन 1974। 1975 में उनका प्रमोशन हुआ एज विंग कमांडर एंड ही टुक ओवर द 17th स्क्वाड्रन एट हलवारा एयरबेस। 1978 में ही बिकेम द डायरेक्टर ऑफ ऑपरेशंस एंड अ मास्टर विजनरी एंड स्ट्रेटेजिस्ट इन द इंडियन एयर फोर्स जिसको आसान भाषा में बोलते हैं एज अ थिंक टैंक। उनका प्रमोशन जब हुआ एज ग्रुप कैप्टन ही सर्व्ड इन द फ्लाइंग डायरेक्टरेट फॉर सेफ्टी फॉर 1.5 years एज डेप्यूटी डायरेक्टर और बाद में कुछ एनवायरमेंटल रिसर्च में भी काम किए विच वेर ऑन द बर्ड सर्वेज एट एयरफील्ड्स, बर्ड कंट्रोल और अदर नेचुरल प्रॉब्लम्स और ऑब्स्टिकल्स होता है फॉर फाइटर जेट्स इन द इंडियन एयर फोर्स। 1982 में ही बिकेम द डायरेक्टर इन ऑपरेशंस एट एयरक्राफ्ट इंडक्शंस फॉर इंट्रोड्यूसिंग न्यू फाइटर एयरक्राफ्ट लाइक द मिराज 2000,
the Mi-25 helicopter, the AN-32 transport aircrafts and the new MiG-27 fighter aircrafts. और अपने सुपीरियर सर्विसेज के लिए उनको अति विशिष्ट सेवा मेडल से सम्मानित किया गया था इन 1984 और 1987 में ही रिटायर्ड फ्रॉम द इंडियन एयर फोर्स एज एयर कॉमोडोर। लेकिन सर्विस के बाद भी उनका काम इस देश के लिए खत्म नहीं हुआ था। ही बिकेम द हेड ऑफ इंडियन डिफेंस स्टडीज एंड एनालिसिस and served as the director of this Indian Defense Studies and Analysis from 1987 to 2001, जहां पे उन्होंने बहुत सारे साइंटिस्ट और एनालिसिस को मेंटर भी किए थे। 2001 में he left the Indian Defense Studies and Analysis Center and established the Air Power Studies Center, जहां पे वो फोकस किए on the new challenges faced by the Indian Air Force with the introduction of new technologies and space research। और उनके ऐसे enthusiasm, interest और वर्क फॉर डिफेंस प्रोजेक्ट्स उनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था इन 2006। उन्होंने अपने जीवन में टोटल 20 किताबें लिखे हैं ऑन मिलिट्री रिसर्च, जियोपॉलिटिक्स, डिफेंस स्टडीज एंड एनालिसिस, मिलिट्री के टेक्नोलॉजी, सिक्योरिटी इश्यूज एंड अनफॉर्चुनेटली ही पास्ड अवे ऑन द 4th of August 2013 फ्रॉम निमोनिया। ऐसे वीर भारतीय एयरफोर्स के एयर वॉरियर और ऐसे थिंक टैंक एंड रिसर्चर फॉर दिस कंट्री जिन्होंने अपने देश को इतने सारे मल्टी डायरेक्शनल सर्विसेज से सम्मानित किया है, ऐसे एयर वॉरियर को मेरा दिल से सलाम।